एबी ऑटोमोबाइल्स में आज का दिन फुल धमाका। 6 गाड़ियों का एक्शन पैक्ड रिपेयर डे। 1 सेकंड भी मिस किया तो सब मिस हो जाएगा। सबसे पहले एंट्री ली होंडा जाज ने फुल सर्विस के साथ स्टीयरिंग रिपेयर और लोअर आर्म रिप्लेसमेंट के लिए। स्मूथ ड्राइव का असली सीक्रेट। क्विड में एक्सीडेंट के बाद का डेंटिंग का सर्जिकल ऑपरेशन चल रहा है। असली क्राफ्टमैनशिप लाइव देखो। बोलेरो पिकअप का गियरबॉक्स उतार रहे हैं जिसमें क्लच सेट और क्लच बेरिंग का फुल रिप्लेसमेंट होना है। ये स्विफ्ट में क्लच रिलीज बेरिंग से ऑयल लीक था, गियरबॉक्स उतार के रिलीज बेरिंग चेंज किया जा रहा है। ये देखिए सेल्टोस शाइनिंग लाइक अ डायमंड, फुल बॉडी पॉलिशिंग का काम चल रहा है, शोरूम फिनिश गारंटेड। i20 का इंटीरियर हो रहा है फ्रेश एंड क्लीन एबी ऑटोमोबाइल्स के इंटीरियर डिटेलिंग के मैजिक के साथ। एबी ऑटोमोबाइल्स, जहां होती है कंप्लीट केयर फॉर योर कार। विजिट करो सरीगाम में और देखो अपनी कार का टोटल ट्रांसफॉर्मेशन।